हेलो दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अशरफ। आप देख रहे हैं अशरफ टीवी। आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम ये जानेंगे कि अपने एयरटेल नंबर पर कैसे कॉलर ट्यून सेट करें बिल्कुल फ्री में। कॉलर ट्यून सेट करने के लिए सबसे पहले हम लोगों को प्ले स्टोर पर जाना होगा। सर्च बार में सर्च करना होगा एयरटेल कॉलर ट्यून ऐप। यहाँ पे देखिए तीसरे नंबर पर हमारे सामने सो रहा है विंक म्यूज़िक। इसी ऐप को हम लोगों को इंस्टॉल करना है। इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप वहाँ से भी इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए हम लोग इसको ओपन करते हैं। इसकी जो भी परमिशन मांगी जा रही है हम इसको ओपन। यहाँ से हमारा नहीं हो रहा दोस्तों, आप लोगों का भी नहीं हो तो आप सेटिंग में जाके कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए ऐप में हम लोग जाते हैं। विंक म्यूज़िक, इसकी जो भी परमिशन है हम सब दे देते हैं। देखिए दोस्तों, फिर से प्ले स्टोर पे जाते हैं। यहाँ से हम लोग ओपन करते हैं। यहाँ पे लैंग्वेज चूज़ करते हैं। यहाँ पे देखिए सर्च बार हमारे सामने शो हो रहा है। उसी के बगल में जस्ट आप बोल कर भी कुछ मंगा सकते हैं, कोई भी सॉन्ग। उसी के एकदम जस्ट बगल में दोस्तों ये देखिए हम इसको क्लिक करते हैं। हेलो ट्यून का ऑप्शन हमारे मोबाइल में शो हो रहा है। ये देखिए इसी तरह का पेज आ जाएगा हमारे सामने। यहाँ से आप कोई भी सॉन्ग सिलेक्ट कर सकते हैं अपने एयरटेल मोबाइल नंबर पर। अगर आप में ऐसा नहीं तो हो तो आप 3 डॉट पर क्लिक करके यहाँ पे देखिए तीसरे नंबर पर हेलो ट्यून का ऑप्शन शो हो रहा है। हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, उसी पेज पर फिर से आ जाते हैं। यहाँ पे देखिए हम कोई भी सॉन्ग एक ले लेते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे दिखा रहा है हमारे सामने नो एक्टिवेशन एंड रिन्यूअल चार्ज और अनलिमिटेड सॉन्ग चेंज फॉर फ्री। इसका कोई भी चार्ज नहीं है और आप अनलिमिटेड सॉन्ग चेंज कर सकते हैं कोई भी दिन भर। ये देखिए दोस्तों हमारे सामने एक्टिव फॉर फ्री का शो रहा है। यहाँ पे हम इसको क्लिक करते हैं। क्लिक करते ही देखिए हमारे सामने कंग्रेचुलेशन का मैसेज शो हो रहा है। देखिए हम मैसेज में भी चलते हैं। लेकिन ये करने के लिए दोस्तों आपके मोबाइल पर आपकी सिम पर एयरटेल की सिम है जो आपकी, उस पर अनलिमिटेड पैक होना ज़रूरी है दोस्तों। ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना।